दोस्तों, आप सभी लोग कैसे हैं। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आप सभी लोग को मैं मेट्रो से रिलेटेड ब्लॉग लेकर आया हूँ कि बहुत ही भाई मेट्रो की डिमांड इस समय बढ़ चुकी है। कि आप सभी लोग को मैं बता दूँ मेट्रो का स्टेटस कहाँ तक पहुँचा है, मेट्रो का काम कहाँ तक पहुँचा है। तो वही दिखाने के लिए आज मैं आप सभी को लेकर आया हूँ हजरतगंज में, जो कि सचिवालय है उसका मेट्रो स्टेशन है। भाई वहाँ का आपको नीचे का टूर कराऊँगा, कहाँ तक हमारा मेट्रो स्टेशन बन चुका है और कब तक तैयार होगा। तो भाई देखो, इस समय मैं हूँ सचिवालय के मेट्रो स्टेशन के पास, देख लो। अभी चलेंगे अंदर, ठीक है। तो आप सबको दिखाऊंगा वहाँ का क्या क्या प्रिपरेशन कहाँ तक स्टार्ट हुई है, कहाँ तक ख़त्म हो चुकी है। ठीक है, पूरा दिखाऊंगा। तो भाई चलो मैं चलता हूँ अंदर, ठीक। अरे सामान निकालो भाई। सर अभी तक कितना काम हो चुका मुझे बताइए, मतलब क्या क्या आपको। अच्छा, अंदर जाने के लिए प्लेटफॉर्म पे वहाँ इधर क्या, इधर भी कुछ बन रहा है क्या? इधर भी कुछ बन रहा है क्या? अच्छा, तो बता देना कोई चीज़ की मटेरियल लेना है। हमारा रूम है, क्या काम करोगे भाई? क्या काम करोगे? आज जो पावर का ग्लास बनाएंगे, टेबल खोल के कर लो। प्रिपरेशन जहाँ तक पहुँची है अभी मेट्रो की। ये कौन सा रूम है वैसे? ये कौन सा रूम है वैसे? टेलीकॉम। यहाँ पर किस चीज़ का वर्क होता है? मतलब जितने भी कैमरे CCTV कैमरे इस पर वर्क होते हैं। अच्छा, ये बात है। तो भाई लोग, मैं खड़ा हूँ इस समय सचिवालय के मेट्रो स्टेशन के पास। तो भाई जैसा आप इसमें देखा कि किस तरह का अंदर प्रिपरेशन चल रही है। अगर आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को भाई लाइक देना। अगर आप सभी ने मेट्रो का भी ब्लॉग नहीं देखा, मैंने एक पहले 4 बार का मेट्रो ब्लॉग बना चुका हूँ। अगर नहीं देखा जाके देखो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दूँगा, तो वीडियो को देख लेना। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो लाइक करना। और कुछ ही दिन में हमारी मेट्रो चलने वाली है, बस कुछ ही दिन का इंतज़ार।
और मेट्रो में हम लोग सफ़र करेंगे, हमारा पूरा लखनऊ दिखेगा मेट्रो से। तो चलो भाई, मिलता हूँ मैं एक नई वीडियो में एक नए एक्साइटिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।